Hire fully automatic washing machine with 8 kg capacity get only in 64,000 rupees. SWM 801269. First of all, we will discuss about its control panel. Control panel contain different programs. We will discuss about it one by one. First of all, branding की गई है पिलो ट्रंक की, ऑटो रिस्टार्ट की, फजी की। देन आता है हमारे पास पावर ऑन ऑफ, स्टार्ट, पॉज, वॉश, रिंस, स्पिन, टप क्लीन, नॉर्मल, सॉफ्ट, डेलिकेट, क्विक, चाइल्ड लॉक। साथ में प्रोग्राम का बटन प्रोवाइड किया गया, वाटर लेवल का किया गया, वाटर लेवल में वाटर लेवल्स का बताया गया है, और लास्ट पर हायर और वन टच सोल्यूशन की ब्रांडिंग की गई है। जब आप हायर की इस ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को प्लग इन करेंगे तो जो इसका बाय डिफ़ॉल्ट मोड या फिर डिफ़ॉल्ट प्रोग्राम जो प्रोवाइड किया गया वो नॉर्मल मोड प्रोवाइड किया गया। ये नॉर्मल मोड पे रन करेगी, और फिर अगर आप इसके मोड्स को चेंज करना चाहते हैं तो वो भी चेंज हो सकता है। अगर आप सेटिंग पे करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप प्रोग्राम मोड को दबाएंगे 3 सेकंड में, फिर उसके बाद इसकी जो प्रोग्राम की सेटिंग है वो ऑन हो जाएंगी या अनलॉक हो जाएंगे। फिर आप उसे क्विक मोड पे भी जा सकते हैं, और फिर उसके बाद इसमें डेलिकेट मोड भी दिया गया है, ड्रिंक्स मोड भी दिया गया है, और सॉक मोड भी दिया गया है। सॉक मोड मीन्स ये है कि अगर आप सिर्फ अपने क्लोथ्स को निकालना चाहते हैं, हल्का से उसे वॉश करना चाहते हैं, ड्राई करना चाहते हैं तो आप सॉक मोड यूज़ करेंगे। और देन अगर आप उसको रिंस करना चाहते हैं, रिंस मीन्स ये होता है कि जब क्लॉथ वॉशिंग होने के बाद जब वो फाइनल स्टेज पर पहुंच जाते हैं, उसमें जो मौजूद डिटर्जेंट्स के ज़रात होते हैं, डिटर्जेंट्स के पोर होते हैं, उनको निकालने के लिए हम रिंस का मोड यूज़ करते हैं। और फिर उसके बाद टब क्लीन का भी या फिर टब वॉश का भी मोड दिया गया है। टब वॉश में ये है, आफ्टर वॉशिंग ऑल क्लॉथ, अगर आपको अपने टब को क्लीन करना है तो आपको टब क्लीन का ऑप्शन यूज़ करेंगे। ड्यूरिंग टब क्लीनिंग ना कोई फंक्शन वगैरह काम करेगा, क्योंकि टब क्लीन में 1 से 2 घंटे ज़रूर होते हैं। और थर्ड नंबर पर जो इसमें फंक्शन या फीचर्स प्रोवाइड किए गए हैं उसमें ये फीचर दिया गया, इसमें एयर टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है। ड्राई एयर टेक्नोलॉजी मीन्स ये 90 मिनट लेता है आपके कपड़ों को आयरन होने में, क्योंकि इसमें एयर टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है। सेकंड नंबर पर जो हमें फीचर्स देखने को मिलता था वो इसका चाइल्ड लॉक है। चाइल्ड लॉक अगर आप यूज़ करना चाहते हैं वॉशरूम के दौरान, कोई अगर कोई इसके बटन वगैरह को छेड़छाड़ करता है तो वो वर्क करते चाइल्ड लॉक के दौरान, तो उसको ऑन करने के लिए आप वाटर लेवल और प्रोग्राम के बटन को इकट्ठा 2 से 3 सेकंड तक दबाए रखेंगे। इस तरह चाइल्ड लॉक का फंक्शन ऑन हो जाएगा और कोई भी से मतलब कोई भी वगैरह फंक्शन इस पर काम नहीं करेगा। तो रीस्टार्ट फंक्शन का बेनिफिट ये है कि रोटेशन कंप्लीट हो जाते हैं, वन रोटेशन 2 रोटेशन कंप्लीट हो जाते हैं तो ये दोबारा रीस्टार्ट आपकी टाइमिंग को करेगी और फिर से वहीं से स्टार्टअप लेगी। और दूसरा इसमें पिलो ड्रम भी दिया गया। पिलो ड्रम का जो बेनिफिट है वो ये है कि ये आपके जो डेलिकेट्स क्लॉथ हैं उनको डिफॉर्म नहीं होने देता, डैमेज नहीं करता, तो इसमें पिलो ड्रम दिया गया है। पिलो ड्रम में एक ये बेनिफिट है कि जो इसमें जो वाटर इनलेट का ऑप्शन दिया गया वो चारों तरफ से दिया गया है, और इस तरह से आप अपने क्लॉथ को इजीली वॉश कर सकते हैं। अब इसकी बॉडी की तरफ और साइज़ की तरफ चलते हैं तो इसकी जो बॉडी है वो टोटली स्टील के साथ आती है, और इसमें जो कलर दिया गया वो प्लाटिनम कलर दिया गया। प्लाटिनम का कलर का बेनिफिट ये है, एक तो ये एंटी क्रोजन होता है और एक ये एंटी शॉक या एंटी इलेक्ट्रिसिटी होता है। और फ्रंट साइड पर कुछ स्टिकिंग की गई है जहाँ पर सबसे हायर की ब्रांडिंग की गई है, साथ में पिलो ड्रम की वॉशिंग क्लीन यूनिट की ब्रांडिंग की गई है, और लास्ट पर हमारे पास डीप क्लीन वॉश की ब्रांडिंग की गई है। इसके अगर बैक साइड पर चलते हैं तो बैक साइड पर इसकी प्लग इन वायर दी गई है, साथ में ड्रेन पाइप दिया गया है, और इसकी पावर कंजम्पशन की इंफॉर्मेशन दी गई है। पावर कंजम्पशन में इसके 220 वोल्ट वायर होते हैं, और वॉशिंग के ड्यूरिंग वॉशिंग ये जो वाट कंज्यूम करता है वो 400 वोट है, और ड्यूरिंग ये जो वाट कंज्यूम करेगा वो 300 वाट है। अब इसके साइज़ की तरफ उसमें मौजूद एक्सेसरीज को चेक करते हैं। सबसे पहले इसके लिड पर आते हैं। ये टेम्पर्ड ग्लास के साथ नहीं आता, ये फोल्डेबल लिड दिया गया है, और इसमें मौजूद एक्सेसरीज में एक तो इसका वाटर इनलेट का पाइप दिया गया। वाटर इनलेट का जो ऑप्शन दिया गया वो फ्रंट साइड के ऊपर टॉप पर दिया गया है। और थर्ड नंबर पर हमारे पास वारंटी कार्ड दिया गया। वारंटी कार्ड में इसमें 10 साल की मोटर की वारंटी है, 3 साल इसके पार्ट्स की वारंटी आती है। इसका जो ड्रम का साइज़ दिया गया वो 8 kg कैपेसिटी के साथ इसके ड्रम का साइज आता है 8 kg। मीन्स कि वेट क्लॉथ का जो वेट होना चाहिए वो 8 kg या मैक्सिमम 9 kg होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए।